बहुत सारा मजे करने वाले हैं गाइस। तो हमारे ब्लॉग के साथ बने रहिए, बहुत ही मजा आने वाला है। और मैं आपको बैक कैमरा से दिखाता हूँ, चलिए चलते हैं। वेलकम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम बात करेंगे लोहरदगा के 27 नंबर पुल के बारे में। तो मैं बता दूं गाइस, घूमने के लिए लोग पहाड़ों, झरनों या ट्रैकिंग वाले डेस्टिनेशन जाना पसंद करते हैं, लेकिन मैं आपको झारखंड के एक ऐसे खूबसूरत ब्रिज के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसकी तस्वीर देखकर आप खुद को वहां जाने से रोक नहीं पाओगे। तो गाइस, यहाँ पे लिखा है नमोदा इको टूरिज्म और यहाँ से डिस्टेंस 1 किलोमीटर हम लोग को राइट की ओर जाना होगा। और ये लोहरदगा फॉरेस्ट डिवीजन का अंतर्गत आता है गाइस। और मैं आपको बता दूँ, यहाँ गेट के पास एंट्री चार्ज मात्र 10 रुपये लगेंगे और जहाँ पे पार्किंग की सुविधा दी गई है वहाँ पे 10 रुपये लगते हैं। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ और हम लोग थोड़ी देर में पहुँचने वाले हैं। तो गाइस, सुरक्षा को लेकर यहाँ पुल बल हमेशा तैयार रहती है, जिसकी वजह से लोग यहाँ सुरक्षित महसूस करते हैं। देख सकते हैं गाइस, लोग काफ़ी संख्या में पहुंचे हुए हैं 27 नंबर ब्रिज घूमने के लिए। लोग 27 नंबर ब्रिज आ गए हैं, तो हमारे ब्लॉग के साथ बने रहिए। चलिए नीचे चलते हैं। रेल लाइन में रेल परिचालन को किया गया था, परंतु अब ये पर्यटक स्थल के रूप में विकसित हो चुका है। वन विभाग से भी इस स्थान को इको टूरिज्म के रूप में विकसित किया गया है। इसे सेल्फी पॉइंट के भी नाम से जाना जाता है। ये लोगों को काफ़ी लुभा रहा है। यहाँ पर हर रोज़ हज़ारों की संख्या में पर्यटकों का आना होता है। लोग अपने पूरे फैमिली के साथ यहाँ पर आना पसंद करते हैं और यहाँ पर आकर फ़ोटो खिंचाना और यहाँ की दृश्यों को अपने कैमरे में कैद करना नहीं भूलते हैं। मैं आपको बता दूँ, न्यू ईयर में भी लोग यहाँ काफ़ी संख्या में पहुँचते हैं। और इधर देख सकते हैं गाइस, पीछे पिकनिक मनाया जा रहा है।